अप्लायंस में क्या लेके आए हैं? आज हम आपके लिए लेके आए हैं हेयर ड्राइज। आप देख सकते हो ये 4 in 1 आपको मिल जाएगा, 5 in 1 मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी काफी अमेजिंग होने वाली है। और इसके प्राइस की बात की जाए, प्राइस आपको मिल जाएगा 4 in 1 का 650 रुपए में, 5 in 1 का आपको मिल जाएगा 925 रुपए में, जो कि आप देख सकते हो इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी खासी होने वाली है। ये आपको इस तरह से कॉम्ब मिलता है। आप इसको अपने हेयर इसमें आपको स्ट्रेट भी कर सकते हो, आप इसमें कर्ली भी कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग इसको यूज कर सकते हो। यही अगर आप अमेजोन पे और फ्लिपकार्ट पे ये परचेस करने जाएंगे तो कम से कम इसमें 1600 से 1700 रुपए का अमाउंट देखने को मिल जाएगा। हमारी साइट से आपको मिल जाएगा ulite.in, बहुत ही अच्छे और रीजनेबल प्राइस में आपको मिल जाएगा। अगर जिस किसी को भी इसको ऑर्डर करना है तो हमारी आप साइट से बुक कर सकते हैं ulite.in।